Dear students, I am Mamta Jain, lecturer electronics from Government Polytechnic College, Chittorgarh. आज हम arithmetic instructions के कुछ और example पढ़ेंगे. सबसे first example है SBBR. Subtract source and borrow from accumulator. R यहाँ पर कोई भी 8 bit का register हो सकता है, जैसे A, B, C, D, E, H and L. ये एक 1 byte की instruction है, क्योंकि इस instruction में जो operand है वो पहले से specified किए हुए हैं. यह instruction R register के content को और borrow flag को accumulator के content में से subtract कर देगी. Subtraction का जो result है वो accumulator में ही store होगा. Borrow flag means carry flag है यहाँ पर. इस instruction में operand को इस तरह से भी लिख सकते हैं SBBM. M यहाँ पर एक memory location है जिसका address HL register pair के content के द्वारा specify किया जाता है. यह instruction M address पर जो भी content है उस content को और borrow flag को accumulator में से subtract कर देगी. Subtraction के result के according सारे flags का जो status है वो modified हो जाता है. यहाँ हम कुछ example देखते हैं, जैसे SBBB. यह instruction B register के content को और borrow flag को accumulator के content में से subtract कर देती है. Next example है SBBM. M जो memory location है जो HL register pair द्वारा specify की जाती है, उस location पे जो भी 8 bit का content है वह content और borrow flag accumulator के content में से subtract हो जाएगा. 8085 microprocessor SBB instruction को execute करने के लिए internally जो steps follow करता है वो देखिए. सबसे पहले जो subtract है और जो borrow flag है उसका addition perform करेगा. Subtract means जिस number को subtract करना है. Then subtract and borrow flag के addition का ये 2's complement perform करेगा. Then उस 2's complement को minus के साथ add कर लेगा. Add करने के बाद जो भी carry flag आएगा उसका ये complement perform कर देगा. अब हम एक problem solve करते हैं. Assume the accumulator contains 37H. हम ये मान के चल रहे हैं जो accumulator है उसमें 37H है. Register B contains A5H. जो B register है उसमें A5H है. The borrow flag is already set by the previous operation. Previous operation के द्वारा borrow flag को set कर दिया गया था. Subtract the contents of B with the borrow from the accumulator. B register के content को और borrow flag को हमें accumulator में से subtract करना है. तो इसके लिए हम instruction use करेंगे SBBB. यह instruction B register के content को और borrow flag को accumulator में से subtract कर देगी. Means यहाँ देखिए A minus B minus borrow flag इस तरह से perform हो जाएगा. अब इस subtraction में जो steps involved है हम उनको study करते हैं. सबसे पहले जो subtract है और जो borrow है उनका addition perform हो जाएगा. तो यहाँ पर B register का जो content है वो subtract है. B register में अभी हमारे पास A5H है. A5H जो hexa में given है उसको हमने binary में convert कर लिया है. Binary में convert करने के बाद इसको borrow flag के साथ add कर लिया है. तो addition का result इस तरह से आ रहा है 1010 0110. अब ये जो addition का result है इसका 2's complement perform करेंगे. तो 2's complement perform करने के लिए हम इस number का सबसे पहले 1's complement perform करेंगे. Means 1010 0110. 1's complement perform करने के लिए हम 0 को 1 में और 1 को 0 में convert कर लेंगे. यह इसका 1's complement perform कर लिया है. Then 2's complement perform करने के लिए इस 1's complement में हम 1 add कर देंगे. इस तरह से इस नंबर का 2's complement perform कर दिया है. तो यहाँ पर इसका 2's complement लिखा है. इसका एक shortcut method भी है. हम left side से चलेंगे और जब तक first 1 नहीं आए तब तक हम इस नंबर को as it is copy करेंगे. देखिए
जीरो को एज इट इज लिखा है, देन वन को भी एज इट इज लिखा है, फर्स्ट वन आ गया है, देन हम वन को जीरो में और जीरो को वन में कन्वर्ट कर देंगे। वन का यहाँ पर जीरो लिखा है, देन जीरो जीरो वन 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 जीरो जीरो, यहाँ पर वन हो गया है और वन जीरो। इस तरह से भी एक शॉर्टकट मेथड के द्वारा हम टूज कॉम्प्लीमेंट परफॉर्म कर सकते हैं। अब इस टूज कॉम्प्लीमेंट को माइन्यून के साथ ऐड कर देंगे, मीन्स माइन्यून मीन्स जो अक्यूमुलेटर का जो भी कंटेंट है उसके साथ इसको ऐड कर देंगे। तो अक्यूमुलेटर का जो कंटेंट है वो यहाँ पर 37H है। इस 37H को भी बाइनरी में कन्वर्ट कर लिया है, कन्वर्ट करने के बाद इसको इस टूज कॉम्प्लीमेंट के साथ ऐड कर लिया है। तो एडिशन का जो रिजल्ट है वो इस तरह से आया है। कैरी फ्लैग है वो यहाँ पर जीरो आया है। नेक्स्ट स्टेप में हम कैरी फ्लैग को कॉम्प्लीमेंट कर देंगे। कैरी फ्लैग जीरो था वो वन हो जाएगा और जो 8 बिट का रिजल्ट है वो एज इट इज कॉपी कर देंगे। इस 8 बिट का रिजल्ट को हम वापस से अगर हेक्सा में कन्वर्ट करेंगे तो इसका इक्विवेलेंट आएगा A1H। ये A1H जो है इस सब्ट्रैक्शन का जो रिजल्ट है वो अक्यूमुलेटर में स्टोर हो जाएगा और फ्लैग का स्टेटस जो है वो इस रिजल्ट के अकॉर्डिंग मॉडिफाइड हो जाएगा। तो अब हम फ्लैग का स्टेटस चेक करते हैं। सबसे पहले साइन फ्लैग D7 बिट यहाँ पर 1 है इसलिए साइन फ्लैग सेट हो जाएगा। पेरिटी फ्लैग के लिए हम नंबर ऑफ वंस काउंट कर लेते हैं, 1 2 3, 3 टाइम से ऑड टाइम से, इसलिए जो पेरिटी फ्लैग है वो रीसेट हो जाएगा। देन जीरो फ्लैग के लिए रिजल्ट जो है वो पूरा जीरो नहीं आ रहा है इसलिए ये रीसेट हो जाएगा। देन AC ऑक्सिलरी कैरी फ्लैग, ऑक्सिलरी कैरी फ्लैग के लिए यहाँ देखिए जब हम एडिशन परफॉर्म कर रहे हैं तब D3 बिट से D4 बिट पे कैरी फॉरवर्ड हो रही है इसलिए जो ऑक्सिलरी कैरी फ्लैग है वो सेट हो जाएगा। देन नेक्स्ट है कैरी फ्लैग, कैरी फ्लैग यहाँ पर देखिए 1 आ रहा है इसलिए कैरी फ्लैग सेट हो जाएगा। ये जो कैरी फ्लैग 1 आ रहा है ये शो कर रहा है कि जो रिजल्ट है वो एक नेगेटिव नंबर है और उस रिजल्ट को टू कॉम्प्लीमेंट फॉर्म में शो किया हुआ है। यहाँ देखिए हम जो बी का जो कंटेंट है वो है A5 और जो बोरो फ्लैग है वो सेट हो गया है। तो अगर हम बी रजिस्टर के कंटेंट को बोरो फ्लैग को हेक्सा में ऐड करते हैं तो A6 आएगा, मीन्स हमें 37 में से A6 को सब्ट्रैक्ट करना है, मीन्स हम एक छोटे नंबर में से बड़े नंबर को माइनस कर रहे हैं। अगर हम ये सब्ट्रैक्शन परफॉर्म करते हैं A6 - 37 तो इसका जो रिजल्ट आएगा वो 6F आएगा। बट हमें क्या करना है, 37 - A6 करना है, मीन्स हमारा जो आंसर है वो आएगा -6F। तो हमारा आंसर क्या आना चाहिए था, -6F आना चाहिए था, बट जो आंसर है वो इस 6F का 2's कॉम्प्लीमेंट आ रहा है, मीन्स A1 आ रहा है। ये शो कर रहा है कि जो हमारा आंसर है वो एक नेगेटिव नंबर है और जो आंसर है वो इस 6F का 2's कॉम्प्लीमेंट है। अब हम नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन देखते हैं, SBI 8 बिट डेटा। SBI में सब्ट्रैक्ट इमीडिएट विद बोरो, यह एक 2 बाइट की इंस्ट्रक्शन है क्योंकि इस इंस्ट्रक्शन में जो एक ऑपरेंड है वो एक 8 बिट का डेटा है। तो 1 बाइट जो होगा वो इस SBI ओपकोड का होगा और जो सेकंड बाइट होगा वो इस 8 बिट डेटा का होगा। यह इंस्ट्रक्शन इस 8 बिट डेटा को और बोरो फ्लैग को अक्यूमुलेटर के कंटेंट के साथ सब्ट्रैक्ट कर देगी और सब्ट्रैक्शन का जो रिजल्ट है वो अक्यूमुलेटर में ही स्टोर हो जाएगा। सब्ट्रैक्शन के रिजल्ट के अकॉर्डिंग सारे फ्लैग्स का जो स्टेटस है वो मॉडिफाइड हो जाएगा। यहाँ एक एग्जांपल देखिए, SBI 25H जो 8 बिट डेटा है और बोरो फ्लैग अक्यूमुलेटर के कंटेंट के साथ सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। अब हम एक प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। अज्यूम द अक्यूमुलेटर कंटेंट्स 37H, हम ये मान के चल रहे हैं कि जो अक्यूमुलेटर है उसमें 37H है एंड द बोरो फ्लैग इज सेट और जो बोरो फ्लैग है वो सेट है। सब्ट्रैक्ट 25H विथ बोरो फ्रॉम द अक्यूमुलेटर, हमें 25H जो 8 बिट डेटा है और बोरो है उसको अक्यूमुलेटर में से सब्ट्रैक्ट करना है। तो सबसे पहले हम सब्ट्रैंड और बोरो को ऐड कर लेंगे। सब्ट्रैंड हमारा है 25 और बोरो है हमारा 1, इन दोनों को हमने हेक्सा में ऐड कर लिया है, 26H हो गया है। इसको बाइनरी में भी ऐड किया है, 25 के यहाँ बाइनरी कन्वर्जन है, देन 1 लिखा है और इन दोनों को ऐड कर लिया है।
सबट्रेंड और बोरो को एडिशन का सबसे पहले हम टूज कॉम्प्लीमेंट परफॉर्म करेंगे। तो टूज कॉम्प्लीमेंट के लिए मैंने आपको बताया था एक शॉर्टकट मेथड। हम एलएसबी से स्टार्ट करते हुए लेफ्ट साइड की तरफ चलेंगे, जब तक पहला वन नहीं आए तब तक इस नंबर को हम एज इट इज लिखेंगे। तो 01 को मैंने एज इट इज लिखा है, देन जो रिमेनिंग है उसमें 0 को 1 में और 1 को 0 में कन्वर्ट करके लिख दिया है। अब इस टूज कॉम्प्लीमेंट में अक्यूमुलेटर के कंटेंट को हम ऐड कर देंगे। अक्यूमुलेटर का जो कंटेंट है वो यहाँ पर है 37H, इसका भी बाइनरी में कन्वर्ट करके लिखा है। देन अब इन दोनों को हम ऐड कर देंगे, तो एडिशन का जो रिजल्ट है वो इस तरह से है 0001 0001, और जो कैरी फ्लैग है वो यहाँ पर सेट है। अब हम इस कैरी फ्लैग का कॉम्प्लीमेंट परफॉर्म कर देंगे। तो कॉम्प्लीमेंट परफॉर्म करने के लिए हम इस 1 को 0 में कन्वर्ट कर लेंगे और बाकी जो रेस्ट 8 बिट का जो सब्ट्रैक्शन का रिजल्ट है उसको एज इट इज लिख लेंगे। इस 8 बिट के रिजल्ट को अगर हम एग्जाम में कन्वर्ट करेंगे तो ये आएगा 11H। तो सब्ट्रैक्शन का जो रिजल्ट है 11H वो अक्यूमुलेटर में स्टोर हो जाएगा। अब हम फ्लैग का स्टेटस देखते हैं वो इस रिजल्ट के अकॉर्डिंग कैसे मॉडिफाइड होता है। सबसे पहले हम देखते हैं साइन फ्लैग। D7 बिट जो है वो यहाँ पर 0 है, इसलिए जो साइन फ्लैग है वो यहाँ पर रीसेट हो जाएगा। देन 0 फ्लैग जो है यह आंसर पूरा 0 नहीं आ रहा है, इसलिए 0 फ्लैग भी रीसेट रहेगा। देन पैरिटी फ्लैग, पैरिटी फ्लैग के लिए हम नंबर ऑफ वंस को काउंट कर लेते हैं। नंबर ऑफ वंस यहाँ पर 1 और 2 टाइम्स है, इवन टाइम्स, इसलिए पैरिटी फ्लैग सेट हो जाएगा। देन कैरी फ्लैग, कैरी फ्लैग जो है यहाँ पे कैरी 0 आ रही है, इसलिए जो कैरी फ्लैग है वो रीसेट हो जाएगा। देन ऑक्सिलरी कैरी फ्लैग, ऑक्सिलरी कैरी फ्लैग जो है उसके लिए हम देखते हैं यहाँ पे D3 बिट के एडिशन से ही D4 बिट पे कैरी फॉरवर्ड हो रही है, इसलिए जो ऑक्सिलरी कैरी फ्लैग है वो सेट हो जाएगा। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में अरिथमेटिक इंस्ट्रक्शंस में इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट ऑपरेशन परफॉर्म करने वाले इंस्ट्रक्शन पढ़ेंगे। थैंक यू।